So welcome friends to this talk where we are going to talk about I love my parents, and I'm happy that today you are with me. My name is Vishal Srivastav. I am a teacher at Mount Carmel School, Bagh Mughaliya, Bhopal. So I'm sure, my dear friends, the moment we talk about I love my parents, we all agree with it. So once I was in one class, I guess it was a fifth standard, and there I had asked the same question to each and every child, that do you love your parents? And I tell you, each one of them was very excited to answer this question, and everyone confirmed that yes, they love their parents. And then I asked them, why do they love their parents? And they had so many reasons, and they expressed their love in such a beautiful way. And I believe all of us, when we are in those tender ages, we will have quite a similar answer, quite a similar expression, that yes, we love our parents, and they are, after God, they are the image of God in our life. So many beautiful expressions we make. And I'm sure everyone in their childhood had the same feelings. Unfortunately, we find that the feelings, as we grow, sometimes change. Now, if they change, it means somewhere we were not reminded that this love is so important, and parents are so precious for us. So we have to keep reminding of the beautiful relationships that we have been given by God, and so that we can nurture them from time to time, and remind ourselves with the beautiful experience of receiving and expressing love, especially when it comes to between us and our parents. As you can see the picture, life is a journey. When you are small, a baby, your parents hold your hands. And when they grow old, now it's your time to hold on to their hand. And let there be an exchange of warmth, care, in this beautiful relationship throughout this wonderful gift of life. So I'm sure with that, we are all now set for this talk that is going to address this beautiful topic of my love for my parents. I'm sure all of you have heard of this well-known and very popular story of Shravan Kumar. And we know that Shravan Kumar was a young boy who had old and blind parents, and he loved them a lot, and he served them to the best possible way he could. In fact, he used to carry them in the basket like this in wherever he used to go. He was a very obedient, very loving, very caring child, and his parents loved him a lot as well. There was a beautiful bond of love and care and respect and service between them. They could experience the love of God. Yes, they could experience the love of God in their relationship. That was so beautiful. So when Shravan Kumar was carrying his parents, it was a forest, and in that forest his parents started feeling thirsty. So Shravan Kumar went out, he left his parents in a safe place, and he went to fetch some water. In those days we used to not get those mineral water bottles, so he has to go to some natural resource of water like a river or a lake. So he was looking for water for his parents who were thirsty. Meanwhile, in the same forest, we had King Dashrath. Yes, you have heard of King Dashrath.
He is also known as the father of Shri Ram. Yes, Lord Shri Ram. So he is the father of Shri Ram, Lord Shri Ram, and he is Raja Dashrath. We know him as Raja Dashrath, and he was in the forest for hunting, and he was hunting, and he was behind some animals with his bow and arrow and hunting them. So while he was hunting, he thought that there is a deer that is drinking water. That's what he thought, and he left the arrow go. He let the arrow go in that direction. So he thought that now the deer will be hunted that is drinking water. So he had not actually seen from behind the bushes. He had heard the voice and he thought it's a deer, and he went on with his hunting. And what happened, you see? Actually, it was Shravan Kumar there, the same Shravan Kumar who has left his blind and old, thirsty parents. He was here to fill water for his parents. Unfortunately, that arrow has struck him, and now he is dying. Raja Dashrath is very sorry about what he has done, but it is his arrow that is taking Shravan Kumar's life. While dying, Shravan Kumar says to Raja Dashrath, he says, "Dear king, don't worry, I forgive you for what you have done. My life is going to end here because this arrow has given me a fatal wound, so I am not going to survive. But I have a very humble request. My parents, they are thirsty and they will die of thirst." And he tells about the place where he has left his parents safely, somewhere in the forest, and he requests the king that please take some water for them and take care of them. And then he dies. What an unfortunate event that happened. But even in the moment of his death, while he was dying so painfully, he remembered and he was concerned for his parents, and he requested King Dashrath to take care. King Dashrath was filled with guilt. He was feeling very sorry. This was not what he had thought of. He was thinking it would be a deer, but here a young man has lost his life. So he goes to the place where the old parents are waiting for their son, and he offers them water. But the parents understand that the person who has brought water for them is not their son, even though they were blind. They asked him, "Who are you?" And he had to answer. Then they asked him, "Tell us the truth about our son." King Dashrath told the entire event that had occurred. Unfortunately, he said, "The son is no more." They were filled with so much of pain for losing their son, a loving, caring son, that the parents refused to drink water. They said, "Now we will die, but we will not drink water. This pain, this grief is too much for us." And in that moment of pain, they say, "As we are so sad of losing our son, one day you will experience the same sorrow of losing your son." And they died. King Dashrath was very upset about this matter, but there was not much he could do about it. Many years later, as we come to know from the holy book Ramayana, that there was a moment later in the life of King Dashrath where his most loving son Ram was being sent to exile, 14 baras ka vanvas, by his mother Kekai.
This was too much of a pain for Dashrath. But there also we see the greatness of Ram, that he, for the honor and for the wish of his parents, willingly goes to the forest for 14 years. Of course, in that pain and that agony, King Dashrath loses his life as well. It's a story well known. We know about this story. But what we learn from this story is the beautiful and the strong bond that is existing between a child and parents. And the strength that lies in the sacrificing, caring love that parents have for their children. And the character that a son should have towards his parents. Whether we are looking at Shravan Kumar or we are looking at Lord Rama. You can see, as a son, there is so much that we can learn from their character to be wonderful children, loving, caring, obedient children for our parents. Because parents are one of the most precious gifts that God gives us. And when we look at nature all around, we can see very clearly that not just among human beings, in every element, among animals as well, we can see that beautiful love, that bond of care between animals, when we see there how they behave with their children and how the children stick close to their parents, and we can see that sense of obedience in the children as well. We can see that sense of care as well. One who glorifies his mother gathers treasure. Even the animals and the birds know about it. We should also learn something and follow the same. See this beautiful picture. Maybe it is not that clear, but we can understand that how the baby monkey clings to the mother. You are the reason of my smile. Yes, every parent looks at their children and they say, you are the reason of my smile. Every child looks up to their parent and says, you are the reason of my smile. Yes, let us be the reason of each other's smile. And let us provide that loving, caring smile to each other. Let us decorate our relationship with that wonderful smile of care and love that goes beyond judgment. I don't smile at you because I judge you. I smile at you because I love you. Because we can at least learn this from animals. You can see what a beautiful picture about a child and a parent. And see further here. The story doesn't end here. Every direction, if you look in any direction, nature is going to reveal the story of love between parents and the children, and how children should behave with their parents, and how parents take care of their children. Children, you are the treasure in the hands of your parents. And what a beautiful picture it is. You can see how that mother is, treating that little cub like a treasure only, and the child is also enjoying the very moment. Yes, this is the beautiful moments of life that we have to enjoy and treasure in our life. Both have to invest, parents as well as children. We have to go ahead and invest beautiful emotions and sentiments in our relationships, because animals are already doing it. Why not we? And why shouldn't we? We are also part of the nature. And we are also God's beautiful creations. Yes, let's have a look and see. Oh, this penguin. How the penguin is looking with great love. And the penguin is standing on the feet of the mother. So the parent has lifted the child so that the child does not have to walk on the snow. And see how the penguin is looking towards the mother. Hey there,
Are you my best friend? Now, this is something beautiful. We always look for others as our best friend. I, many times as a teacher, when I walk into a class and I ask children that who is your best friend, they will all say different names. Very rarely anyone will say that my parents are my best friends. But truly, if you think again, what your parents can do for you, very few can even think of doing that for you. Very few can even think of. So, who is your best friend? Definitely, you should make your parents your best friend, and you should share with them what you wish to share, and you should express your care, love, and concern with them, and you should offer great levels of transparency with them so that no one can bully you or no one can take you to the wrong path or misguide you, anything like that. That happens only with those children who actually do not make their parents their best friends. They like to make other people their friends, and probably they do not get the support and care and guidance that is required. You are the treasure. Yes, you look at your mother, she is your treasure. You look at your papa, your father, he is your treasure. You look at your grandparents, they are your treasure. And when they look at you, you are the treasure. Yes, people work a lot. They work so much they'll work in the offices, they'll be investing time in the businesses, and people will be working here so much, to get money. But if anything happens to you, they are ready to shed each and every penny of that money for you. Only one thing is wrong is, or one thing that we miss out is, we don't express it. It remains within. It is time that we should timely express it also. We should express and let other people know in our family that yes, you are my treasure. So if you have not said it till now, always go ahead. You can always tell your parents that you are my treasure. Not the money in my money box, which we call as gulak. So not the money there. Lekin my parents, but my parents, you are my treasure. When you tell your parents you are my treasure, sometimes they may be going through some difficult time. This will give them strength. This will really give them the strength. Yes. तो अभी तक दोस्तों हमने देखा कैसे श्रवण कुमार की हमने कहानी देखी, किसमें श्रवण कुमार का हमने चरित्र देखा, भगवान श्री राम का हमने चरित्र देखा कि माता पिता के प्रति उनका कितना स्नेह था और वे माता पिता के की सेवा करने के लिए निरंतर और हमेशा तैयार रहते थे, और यहाँ तक कि अपने जीवन के अंतिम समय में भी श्रवण कुमार को ये याद था कि उसको अपने माता पिता का ध्यान रखना है। तो इन सब बातों से हम ये सीखते हैं कि हमें अपने माता पिता का हमेशा ख्याल रखना है, हमें उनकी ताकत बनना है, उनका हमें गौरव बनना है, और हमेशा उनके लिए सेवा और उनको प्रेम देने के लिए हमेशा तत्पर और तैयार रहना है। हमें देखकर उन्हें खुशी मिलनी चाहिए, हमारे बातों से, हमारे कार्यों से उन्हें राहत मिलनी चाहिए, उन्हें सहायता मिलनी चाहिए, उन्हें शक्ति और जीवन में साहस के साथ आगे जीवन जीने का हौसला भी मिलना चाहिए। और ये सब शक्ति परमेश्वर ने हमें दी है, बस हमें इसका इस्तेमाल करना है, ठीक है, जिसका मूल मंत्र है प्रेम। तो जब हम अपना प्रेम को हम व्यक्त करते हैं अपने पेरेंट्स के साथ, अपने माता पिता के साथ, इस प्रेम से उन्हें शक्ति और शांति भी प्राप्त होती है, है ना। द चिल्ड्रन हु रिस्पेक्ट देयर पेरेंट्स विल बी मेड हैप्पी बाय देयर ओन चिल्ड्रन एज वेल। तो ये डेफिनेटली ये देखा गया है कि माता पिता का आशीर्वाद जब आपको प्राप्त होता है, तब आप भी अपने जीवन में खुशहाल रहते हैं, और जो आपने सेवा भाव अपने माता पिता को दिखाया है, वही एक संस्कार बन जाता है आपके परिवार में, और वही आपके जीवन में भी आपके बच्चों द्वारा भी आपको प्राप्त होता है, क्योंकि जो संस्कार होते हैं वो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक चलते रहते हैं। तो जब हम अच्छे कार्यों को करते हैं, अच्छे विचारों को मन में धारण करते हैं, अच्छी तरीके से व्यवहार करते हैं, अच्छी बातों को कहते हैं, ये सब हमारे परिवार के संस्कार बन जाते हैं, और फिर ये पीढ़ी दर पीढ़ी चलते रहते हैं। ये एक फलदायी दरख्त की तरह बनते हैं जो हर सीज़न में, है ना, हर समय, हर साल, हर बार बार मीठे और अच्छे फल हमें देता है, प्रदान करता है। सो parents do a lot of sacrifice and face a lot of hardships for the happiness of their children. So
हम जानते ही हैं, आप देख ही रहे हैं कि आप जैसे चिड़िया को देख रहे हैं, ये कितना उड़ती है, ढूंढती है, परेशान होती है, और जब इसको कुछ मिलता है तो ये अपने बच्चे को खिलाने ले आती है, और इसने अपने बच्चे के लिए कितना अच्छा घरौंदा भी बनाया हुआ है, कितनी मेहनत करती है। ऐसे ही मेहनत हमारे पेरेंट्स भी हमारे लिए करते हैं, हमारे माता पिता हमारे लिए करते हैं। कई बार हम इस बात को रियलाइज़ नहीं कर पाते, हम समझ नहीं पाते कि हमारे माता पिता हमारे लिए इतना करते हैं। यस, हमारे माता पिता हमारे लिए बहुत सैक्रिफाइसेस करते हैं, बहुत ही मुश्किलों का सामना भी करते हैं, लेकिन इन कठिन परिस्थितियों में भी और बड़े बड़े त्याग करने के बाद भी वो हमें मुस्करा कर मिलते हैं। कभी हमसे ये नहीं कहते कि तुम्हारे कारण हमें ये करना पड़ रहा है। वो हमेशा हमारे आराम की और हमारे जीवन में आगे बढ़ने की कोशिश में लगे रहते हैं। हमारे जीवन को संवारने के लिए वो अपने जीवन की एक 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 क्षण को लगाए रखते हैं, मेहनत के साथ और प्रेम के साथ। तो इतने प्यारे माता पिता हमारे जीवन में हैं, इसलिए हमें भी उन्हें प्यार करना चाहिए। हमें भी अपने आप को याद दिलाना चाहिए कि ये कितने खूबसूरत पल हमारे जीवन में उन्होंने अपने जीवन में त्याग कर कर मुश्किलों से हमारे जीवन में लाए हैं। हमारी खुशियों के पीछे उनकी मेहनत है, उनका त्याग है, इसे कभी भूलना नहीं मेरे प्यारे दोस्तों। और अब आगे देखिए, लिसन टू द गुड एडवाइस ऑफ द पेरेंट्स एंड फॉलो देयर गुड बिहेवियर। तो अब हम लोग को अपने पेरेंट्स की हमेशा एडवाइस, यानी कि जो वो बातें कहते हैं उसके प्रति वी शुड ऑलवेज ऑफर ओबीडियंस, यानी कि हम अपने पेरेंट्स की सब बातों को मानना चाहिए और उनके उन्हें वो रिस्पेक्ट देना चाहिए ना। वी शुड रिस्पेक्ट आवर पेरेंट्स एंड वी शुड ओबे देम, ये बहुत ज़रूरी है। और उनके अंदर जो अच्छी अच्छी बातें हैं उनको हमें फॉलो करना चाहिए, और अगर कोई बात उनके अंदर है जो आपको अच्छी नहीं लगती, क्योंकि वो इंसान है, हो सकता है कुछ बातें आपको अच्छी भी नहीं लगती है, तो उसके लिए आप उन्हें उनको ताना मत दीजिए, बल्कि आप परमेश्वर से प्रार्थना कीजिए कि परमेश्वर, मेरे माताजी या मेरे पिताजी, मैं ये बात मुझे अच्छी नहीं लगती, ये बात मैं आपको प्रार्थना में चढ़ाता हूँ कि आप हमारे संबंध में, हमारे जो माता पिता का जो हमारा रिश्ता है, इसमें ये कठिनाइयों को दूर कीजिए। तो प्रार्थना करेंगे, जो अच्छी बातें हैं उसके लिए हम हमेशा तारीफ करना चाहिए, और बुरी बातों के लिए कभी भी घर में ताना नहीं देना चाहिए, बल्कि परमेश्वर से प्रार्थना करना चाहिए। क्योंकि अगर हम ताना देंगे या उस बात को क्रिटिसाइज करेंगे या गुस्से में उस बारे में बात करेंगे, तो हमारे परिवार में डिस्टर्बेंस हो सकती है ना, हमारे घर की शांति भंग हो सकती है। तो जो अच्छाई भी है उसका भी वहाँ होना बेकार हो जाता है ना। फॉर एग्जाम्पल, आपने बहुत अच्छी खीर बनाई, सब कुछ अच्छा बनाया, लेकिन बाद में आपने उसमें मिर्ची डाल दी, तो क्या होगा, है ना, लोग ये याद ही नहीं रखेंगे कि आपने कितनी अच्छी खीर बनाई थी, है ना, कितने अच्छे से बनाया था, क्योंकि उसमें मिर्ची डाल दी है, तो लोग उसको पहले ही कौर में थूक देंगे। तो अपने अपने कैरेक्टर को, अपने बिहेवियर को हमें इस तरीके से बनाना चाहिए कि अच्छाइयों को तो हमें अपना लेना चाहिए, लेकिन बुराइयों के लिए भगवान से प्रार्थना करना चाहिए कि वो उसमें सुधार लाए, है ना। ठीक है, तो लिसन टू द गुड एडवाइस, अपने माता पिता का आप आदर करें और उनकी बातों को माने। और देखिए, ये आप देख सकते हैं कि जीव जंतु भी यही करते हैं। माता उनकी कहती है मेरे साथ आओ, तो छोटे बच्चे चले आते हैं माँ के साथ में, माँ की बात वो सुनते हैं। तो जब जीव जंतु भी अपने माता पिता का आदर करते हैं, उनकी बात मानते हैं, तो हम तो इंसान हैं, हमें तो और ज़्यादा यू नो मम्मी पापा की बात माननी चाहिए, और वी शुड ऑनर आर पेरेंट्स, वी शुड लव आर पेरेंट्स, वी शुड ट्रस्ट आर पेरेंट्स एंड मेक देम आर गुड फ्रेंड्स, एंड इफ देर इज समथिंग दैट यू डोंट लाइक इन देम, कंटिन्यूसली प्रे फॉर देम, ओके, प्रे फॉर देम, वेरी गुड। सो नाउ वी मूव फॉरवर्ड एंड सी, आ हा हा हा, क्या मज़ा आ रहा है ना। हमारे लाइफ में भी ऐसे कितने खूबसूरत पल होते हैं ना, हमें बड़ा मज़ा आता है ऐसे, है ना। कभी कभी हम कार्टून फिल्म देख रहे होते हैं, टीवी देख रहे होते हैं, या गर्म गर्म कपड़े पहन रहे होते हैं, या अच्छी अच्छी चीज़ें खा रहे होते हैं, या ऐसे मज़े से सो रहे होते हैं, या हॉलीडे पे जाते हैं, हमारे जीवन में कितना मज़ा आता है। जो जो मज़ेदार चीज़ें हमारे लाइफ में होती है, जरा ध्यान से सोचिए, कहीं उसके पीछे आपके पेरेंट्स का हार्डवर्क तो नहीं है क्या? जब आप इंजॉय कर रहे हैं, तब उसके पीछे आपके पेरेंट्स मेहनत तो नहीं कर रहे हैं? बिल्कुल कर रहे हैं, यस। सो पेरेंट्स आर वर्किंग हार्ड फॉर यू व्हेन यू आर बिजी एंजॉयिंग,
योर चाइल्डहुड इन द वॉर्मथ ऑफ देयर लव, तो उनके इस प्यार की छाया में, छत्रो छाया में आप अपने बचपन को एंजॉय कर रहे हैं, और इस बचपन को एंजॉय करने में आपके माता पिता बहुत मेहनत कर रहे हैं, बहुत त्याग करते हैं, बहुत कोशिशें करते हैं, और उनकी इस कोशिशों का, उनकी इस मेहनत का, उनके इस त्याग का हमें सम्मान करना चाहिए, हमें भूलना नहीं चाहिए, और हमें अपने हृदय में धन्यवाद भी देना चाहिए कि परमेश्वर ने हमें कितने प्यारे पेरेंट्स दिए हैं जो कोशिश करते रहते हैं हमारे लिए। नहीं, और पेरेंट्स को कभी कंपेयर नहीं करना चाहिए, ये भी बहुत गलत चीज़ हम लोग कई बार करते हैं कि हम कहते हैं उनके पापा तो ये करते हैं उनके बच्चों के लिए, आप तो हमारे लिए नहीं करते। हम ऐसा जब भी करते हैं हम अपने पापा या मम्मी का दिल दुखाते हैं, ये बहुत ही गलत बात है। ठीक है, नेवर कंपेयर योर पेरेंट्स विद समवन एल्स, एज यू डोंट लाइक टू बी कंपेयर्ड विद समवन एल्स, यू डोंट लाइक योर पेरेंट्स शुड कंपेयर यू विद सम अदर पर्सन, राइट? सो यू आर अ यूनिक पर्सन, योर पेरेंट्स आर अ यूनिक पर्सन, okay, but you should understand they love you, they are giving you their best, they are trying very hard to give you your best, so you should love them and honor them, and you should cherish the wonderful moments that are in your life because of their care. आशा है इन बातों को कभी भूलेंगे नहीं। तो love between a parent and their children is always and forever, याद रखिएगा कि ये जो प्यार आपका है ये हमेशा रहेगा, इसको हमेशा संजो के रखिए, ये जीवन भर का एक रिश्ता है, ये रिश्ता कभी ऐसे टूटेगा नहीं। जैसे कई बार स्कूल में, कॉलेज में हमारे दोस्त बनते हैं, कुछ साल बाद ये रिश्ता धीरे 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 कम हो जाता है क्योंकि हम अपनी दिशा, अलग अलग दिशाओं में चले जाते हैं, लेकिन ये एक ऐसा रिश्ता है जो कभी कम होना नहीं चाहिए। चाहे हम कहीं भी चले जाएं, ये रिश्ते को बनाए रखना हमारा फर्ज भी है और हमारी ज़रूरत भी। तो अगर आप इस रिश्ते को नहीं बनाएंगे, इस रिश्ते को आप फॉरएवर मेंटेन नहीं करेंगे, तो कहीं ना कहीं आप भी अपने हृदय में दुखी रहेंगे, परेशान रहेंगे। याद करिए, कभी कभी हमने अपने पेरेंट्स को गुस्से में कुछ कह दिया हो, मान लीजिए किसी बात पर हमारे और हमारे पेरेंट के बीच में कुछ बातें का आदान प्रदान हो गया, गुस्सा हो गए, हमने गुस्से में कुछ कह दिया, हमें लगता है हमने बहुत कह दिया, लेकिन क्या उसके बाद हम हृदय में शांत रहते हैं? क्या हमें खुशी महसूस होती है? बिल्कुल भी नहीं, हम दुखी रहते हैं, हमारा मन हमें बार बार कहता रहता है जो तुमने किया वो ठीक नहीं किया। ये अलग बात है, हम गुस्से में कहते रहेंगे नहीं नहीं कोई बात नहीं, मुझे ऐसा कहना चाहिए था, मुझे तो, मैं नहीं कहता तो ऐसा चलता रहता, कुछ ना कुछ हम जरूर मन में बोलेंगे। लेकिन सच्चाई ये है कि अगर हमने अपने पेरेंट्स के साथ में अच्छा रिलेशन नहीं बनाया है, तो हमारा रिलेशन अगर अच्छा नहीं है तो हम दुखी रहेंगे, हमें शांति प्राप्त नहीं होगी। इसलिए अगर कभी हम गुस्सा भी हो गए हैं तो हमें देखना चाहिए, ये तो मेरे ही पेरेंट्स हैं, किसी और के तो नहीं। ठीक है, परिवार में हो जाता है कई बार, फिर हमें वापस जाके बोलना चाहिए, आई एम सॉरी, मैंने आपसे गुस्से में कह दिया, आप मुझे माफ़ कर दीजिए, ठीक है, और फिर से अपने पेरेंट्स के साथ में दोस्ती कर लेना, ताकि उसके बाद फिर से हंसना, मुस्कराना, खुश होना बरकरार रहे जीवन में, राइट? सो वी वॉन्ट टू बी हैप्पी फॉर एवर, इफ यू वॉन्ट टू बी हैप्पी फॉर एवर, बी कनेक्टेड विद लव विद योर पेरेंट्स। Your parents may not be perfect. It's a truth of life. If you will judge, Mother Teresa कहती हैं, जिनको हम संत टेरेसा कहते हैं, अगर आप जज करते हैं किसी को तो आप उसको प्रेम नहीं कर सकते। If you judge somebody, you cannot love that person. Where there is judgment, there is no love. Where there is love, there is no judgment. तो your parents may not be perfect, but they are the most precious gifts God has given you. उनसे ज्यादा precious कोई gift आपके पास नहीं है जो भगवान ने आपको दिया है। भगवान ने आपको इस पृथ्वी पर सबसे पहले इस जीवन में लाने के लिए ही उन्हें एक माध्यम बनाया, फिर आपके बचपन को सवारने का एक माध्यम बनाया, फिर जीवन भर वो आपके लिए एक शक्ति और एक प्रेरणा का सूत्र बनाया है, और एक प्रेम का भंडार बनाया है जो कभी खत्म नहीं होता। Therefore, आप उनको जज मत कीजिए, डोंट कंसिडर देम इन एनी काइंड ऑफ जजमेंट कि वो परफेक्ट है कि नहीं है परफेक्ट। योर पेरेंट्स में नॉट बी परफेक्ट, बट दे आर प्रेशियस, दे आर योर पेरेंट्स,
आपके पेरेंट्स हैं, यस, तो उन्हें जज मत कीजिए। अगर वो परफेक्ट नहीं है और आपको उनकी कोई बात अच्छी नहीं लगती, तो जैसे हमने अभी पहले कहा था, यू शुड प्रे टू गॉड। अब परमात्मा से प्रार्थना करें कि मेरे पेरेंट में ये बात मुझे अच्छी नहीं लगती, हो सकता है वो उनको कोई बुरी आदत हो सिगरेट पीने की या गुस्सा करने की या बहुत ज़्यादा टीवी देखने की आदत हो या कोई भी ऐसी आदत होगी जो आपको पसंद नहीं है या आपको कंपेयर करते हैं दूसरे के साथ में कुछ ना कुछ, क्योंकि वो भी एक इंसान है। तो पहला आप उनसे हमेशा भगवान से प्रार्थना कीजिए उनके लिए और अपना प्रेम उनको हमेशा देते जाइए और अपनी उनको हमेशा सेवा करते रहिए, उनकी बातों को मानने की कोशिश करते जाइए। आपका रिलेशन सुधरता जाएगा, अच्छा बनता जाएगा आपके पेरेंट्स के साथ। एंड दैट इज़ द मेन एम, एग्जैक्टली दैट इज़ एग्जैक्टली वॉट वी वॉन्ट, दैट वी वॉन्ट टू लिव अ ब्यूटिफुल लाइफ। एंड अ ब्यूटिफुल फैमिली लाइफ कम्स वैन यू हैव अ ब्यूटिफुल एक्सपीरियंस ऑफ लिविंग विथ योर पेरेंट्स, एंड दैट एक्सपीरियंस इज फॉर एवर, इट इज़ नॉट जस्ट फॉर वन टाइम, इट इज़ फॉर एवर, राइट। देखिए वो जो एक नीचे से आप देख रहे हैं कि एक हाथ है जिसमें दिया है और उस दिया में एक ज्योति जली हुई है, देयर इज अ फ्लेम इन दैट। तो ये क्या है, दिस इज अ सिंबल दैट आई विल फ्रॉम माय साइड ट्राई, मैं कोशिश करूंगा अपने दिल से अच्छाई प्रेम बाहर लाने की अपने पेरेंट्स के लिए, ये ऑफरिंग लेने के लिए। और जहां भी दिया जलता है आप जानते हैं क्या होता है, अंधकार का विनाश होता है। जहां भी प्रकाश होता है वहां अंधकार का विनाश होता है। तो अगर हमारे परिवार में, अगर हमारे रिश्तों में, अगर मेरे और मेरे माता पिता के बीच में कहीं भी कोई अंधेरा है, तो वहां एक दिया प्रकाशित कीजिए, एक दिया ज्योतिर्मय कीजिए। ये किस चीज का दिया है, ये अपने हृदय में प्रेम का दिया है। इस प्रेम के दिए को प्रकाशित कीजिए, ज्योतिर्मय कीजिए, अंधेरा हट जाएगा और प्रकाशित हो जाएगा और आपका जो रिलेशनशिप है वो उज्जवल हो जाएगा, खुशियों से भर जाएगा। और यही तो हम चाहते हैं, करेक्ट, यस। तो अभी हम इंट्रोस्पेक्शन करते हैं, यानी कि अपने अंदर देखते हैं, अपने हृदय में झांकते हैं कि क्या हमारे अंदर सेल्फ कंट्रोल है, क्या हम एक बैलेंस करते हैं अपने जीवन में, क्या हमारे अंदर कामनेस है, डिटर्मिनेशन है, कॉन्फिडेंस है, विल पावर है कुछ अच्छे करने के लिए, कुछ अच्छा करने के लिए। अच्छा किसी भी दिशा में हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल इन दिस केस वी आर लुकिंग फॉरवर्ड टू इम्प्रूव आर रिलेशनशिप विथ आर पेरेंट्स, हम अपने पेरेंट्स के साथ अपना रिलेशनशिप इम्प्रूव करना चाहते हैं। कई बार जब भी हम अपना रिलेशनशिप अपने पेरेंट्स के साथ इम्प्रूव करना चाहते हैं, जैसे मैं किसी बच्चे से पूछता हूँ अगर कि भाई तुम अपने पेरेंट्स के साथ रिलेशन इम्प्रूव करना चाहते हो, तो बच्चा क्या बोलेगा, मैं तो इम्प्रूव करना चाहता हूँ लेकिन मुझे अपने पेरेंट्स में ये बात अच्छी नहीं लगती है। आपने क्या शुरू कर दिया, जज करना, यू आर जजिंग योर पेरेंट्स। व्हेन यू आर जजिंग योर पेरेंट्स यू कैनॉट लव देम, एंड व्हेन देयर इज नो लव there will be no peace, there will be no happiness, there will be no satisfaction, there will be only sadness, only anger, only frustration. So don't judge your parents, love your parents, honor your parents, obey your parents, pray for your parents, care for your parents and help your parents. क्या ये अपना काम हम करने के लिए तैयार है कि हम हमेशा पेरेंट्स से एक्सपेक्ट करते हैं कि वो करें? पहले हम अपना भी तो काम करें। जब हम अपना काम करेंगे तब अपने आप देखेंगे कि आपके जीवन में खुशियां आ जाएंगी, आप और आपके पेरेंट्स के बीच में इतना ब्यूटीफुल एक्सपीरियंस स्टार्ट हो जाएगा एज अ लाइफ टाइम रिलेशन दैट यू शुड हैव विथ योर पेरेंट्स, अ ब्यूटीफुल रिलेशन फॉर एवर। इट्स अ मोस्ट प्रेशियस गिफ्ट दैट गॉड हैज गिवन यू, द इंट्रोस्पेक्शन। अगर हम कम्युनिकेट नहीं करेंगे, एक दूसरे के साथ समय ही नहीं स्पेंड करेंगे, एक दूसरे से बातचीत ही नहीं करेंगे, एक दूसरे से मिलेंगे ही नहीं, तो क्या कोई रिश्ता बन सकता है? क्या हमें पता चलेगा कि हमारे परिवार में कोई दुखी है? क्या हमें पता चलेगा कि हमारे परिवार में कोई परेशान है? क्या हमें पता चलेगा कि हमारे परिवार में कौन किसके लिए क्या कर रहा है? आर वी गोइंग टू लिव लाइक एलियंस or robots in our family, or are we going to be interacting, loving, living, full of life members in the family? And that is going to happen only when we are having
quality time spending with each other? क्या हम अपने एक दूसरे के साथ समय बिताते हैं या क्या हम बस मोबाइल लेकर किसी कोने में बैठ के वीडियो गेम खेलते रहते हैं फ्री टाइम में, या फिर ऑनलाइन क्लासेस ही अटेंड करते हैं, या तो हम ऑनलाइन क्लास अटेंड कर रहे हैं या वीडियो गेम खेल रहे हैं, ठीक है, या फिर अपना होमवर्क कर रहे हैं. आर वी फाइंडिंग सम टाइम टू टॉक टू आवर मदर? आर वी फाइंडिंग सम टाइम टू टॉक टू आवर पापा? एटलीस्ट 1 मिनट, 2 मिनट, 5 मिनट, एटलीस्ट सम टाइम डेडिकेटेड ओनली फॉर देम. If you don't have any time, at least you can say, मम्मी पापा क्या हम लोग साथ में प्रार्थना कर सकते हैं, क्या हम लोग साथ में खाना खा सकते हैं. When you will ask for such quality time, then quality time will start, you know, happening in your family. और एक बार ये quality time आ गया तो आप देख सकते हैं जीवन में खुशियाँ आ जाती हैं, हम एक दूसरे के सुख दुख को बांट पाते हैं, हम समझ पाते हैं हमारा परिवार किन हालातों से गुजर रहा है, और हम एक अच्छा खुशियों का सूत्र बन पाते हैं अपने पेरेंट्स के लिए, है ना. तो वी शुड स्पेंड सम क्वालिटी टाइम विद आवर पेरेंट्स. उनको भी थोड़ा सा समय देने की आदत डालें अपने जीवन में. भले आपके पेरेंट्स यंग हैं, बिजी हैं, लेकिन थोड़ा सा समय आप उनके लिए निकालें. अगर वो बहुत ज़्यादा बिजी हैं, आपके घर पे नहीं है, टूरिंग जॉब करते हैं, तो आप उनके साथ बोलिए कि मेरे साथ एक टाइम फिक्स कीजिए जब मैं आपसे 2 मिनट फ़ोन पर बात करूँगा या करूँगी. अगर उनके पास बात करने का भी टाइम नहीं है तो आप उन पर व्हाट्सएप मैसेज भेज सकते हैं कि हेलो पापा, आई नो आप बहुत बिजी हैं, मुझे आपसे सिर्फ यही कहना था कि मैं आपको बहुत प्यार करता हूँ और ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ आपका जी आपका ये दिन बहुत ही खूबसूरत और अच्छा जाए. हेलो मम्मी, आई नो आप बहुत बहुत बिजी हैं, मैं आपके अच्छे स्वास्थ्य और आपकी खुशियों के लिए मैं प्रार्थना करता हूँ, और माँ मैं आपसे एक ही बात कहना चाहता हूँ, मैं आपसे प्यार करता हूँ. कितना प्यारा लगता है ना. इवन इफ दे आर ऑन टूरिंग जॉब एंड दे आर नॉट अवेलेबल, यू कैन ऑलवेज टेक्स्ट टू देम अ मैसेज. यू कैन मेक योरसेल्फ अवेलेबल टू देम विद लव, है ना. तो हम ये कर सकते हैं. हम हमेशा क्यों एक्सपेक्ट करते हैं कि पेरेंट्स ही करें, हमें भी तो कुछ करना चाहिए. भगवान ने हमें भी तो दिल दिया है, समझ दी है, एहसास दिया है, अपना प्रेम, भगवान का प्यार हमारे अंदर भी तो है, है ना. वो प्यार हमें भी तो अपने पेरेंट्स को दिखाना चाहिए. सो देयर इज समथिंग ब्यूटिफुल दैट वी कैन डू. लेट्स गो टू द नेक्स्ट वन. इज इट अ गिव एंड टेक रिलेशनशिप? पापा आप मुझे गिफ्ट्स दोगे तो मैं आपको आपकी बात सुनूंगा, अगर आप मुझे गिफ्ट्स नहीं देंगे तो मैं आपकी बात नहीं सुनूंगा. इट कैन बी अदर वे अराउंड ऑल्सो. पेरेंट्स कैन लोड यू विद एक्सपेक्टेशंस ऑल्सो, है ना, कि बेटा हम तुमसे बहुत आशा रखते हैं, अब तुम मांगो बेटा जो चाहिए तुम दे दो, या मैं तुमको बाइक दूंगा, या तुमको एक वो कौन सा पीएसपी बोलते हैं ना, कंसोल खेलने वाला गेम दे देंगे, या आई विल गिव यू यू नो अ मोबाइल फोन और स्मार्टफोन समथिंग लाइक दैट, और अ गैजेट और समथिंग दैट यू आर लुकिंग फॉरवर्ड टू हैव इन केस यू गिव मी दिस. इज इट अ मार्केट? नो. Then we cannot behave like people in the market. This is a family. This is a beautiful relationship between me and my parents. There is not a give and take relationship. This is not a business, right? And how I feel when my parents are setting some expectations with me, Yes, we should go ahead and tell our parents how we feel about it. I think, Papa, आप मुझसे बहुत ज़्यादा expect कर रहे हैं ये. मैं कोशिश करूँगा, लेकिन फिर भी आप मुझे guide कीजिए कि अगर आप ये चाहते हैं तो मैं ये कैसे कर सकता हूँ. How is this possible? वैसे Papa, I was thinking कि मैं ऐसे कुछ कर लूँ तो आपको क्या लगता है? Discuss it out. Have respect for each other. जब आप एक दूसरे के लिए respect रखेंगे, एक दूसरे की बात सुनेंगे, discuss करेंगे, तो आपकी जो expectations हैं वो mutually accepted होंगी. एक दूसरे के साथ compliment करेंगे आप एक दूसरे को, कम्पीट नहीं करेंगे, पुश नहीं करेंगे एक दूसरे के साथ, कॉन्फ्लिक्ट्स नहीं क्रिएट होंगे. तो ट्रांजैक्शंस जो होते हैं वो लविंग होने चाहिए, केयरिंग होने चाहिए, ठीक है. और इसमें कोई बैलेंसिंग नहीं है कि मैं तुमको ये दे रहा हूं तो तुम मुझे ये दो. इट इज डेफिनेटली नॉट अ गिव एंड टेक रिलेशनशिप. ओके, दिस इज नॉट अ मार्केट प्लेस, दिस इज अ फैमिली, एंड इट्स अ ब्यूटिफुल प्लेस where love kindles between you people. Okay, it is love that is there between you people, and that is the way it should be. Have you told your parents when you feel sad, when you fail? You know, you don't need to be alone. कई बार हम अपने पेरेंट्स से कट ऑफ हो जाते हैं, हम उन्हें बताते नहीं हैं. हम हो सकता है कोई मैच हार गए, हमें दिल में बहुत बुरा लगा, पर हमने पेरेंट्स को नहीं बताया, या स्कूल में बहुत अच्छा स्कोर नहीं किया, हमने अपने पेरेंट्स को नहीं बताया, या किसी ने हमें बुली किया है, या ऑनलाइन एग्जाम वगैरह में कुछ प्रॉब्लम हो गई है, कुछ भी, कोई भी ऐसी प्रॉब्लम जब हम फेस करते हैं, या हम दुखी हैं, या जब हम फेल हो गए, डू वी अप्रोच आवर पेरेंट्स? वी शुड.
we should. We should always tell our parents how we feel when we are failing and how we feel when we are sad, because they are the most important people in our life. If we will not tell them, and they are the people who are ready to do anything for you. तुम्हारे लिए कुछ भी करने के लिए वो तैयार बैठे हैं और तुम्हें सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं. अगर आप उन्हीं को नहीं बताओगे कि क्या हो रहा है तो आपके जीवन में एक डिसकनेक्ट रहेगा और आपके जीवन में एक खालीपन महसूस होगा और वो दुख कभी ख़त्म नहीं होगा और फेलियर कभी सक्सेस में कन्वर्ट नहीं होगा. तो यू नीड गुड फ्रेंड्स विथ यू, यू नीड गुड पीपल, यू नीड जेन्युइनली लविंग पीपल विथ यू इन सच एरियाज व्हेन यू आर फेलिंग एंड व्हेन यू आर सैड. एंड देयरफॉर प्लीज डू मेक अ पॉइंट to ask yourself, have I told my parents what I really need from them when I'm failing or when I'm feeling sad? This is something we should ask and we should always address it. Then, do I help my parents with various homes, with the various works at home? क्या मैं अपने parents की मदद करता हूँ या करती हूँ या बस बैठे बैठे हम order करते रहते हैं, खाना बनाओ, ये कर दो, वो कर दो, मेरा बैग पैक कर दो, मेरा शू पॉलिश कर दो, ओके ये कर लो, वो कर लो, बस ये करते रहते हैं या हम उनकी मदद करते हैं? ये बहुत ही ब्यूटिफुल तरीका है अपना लव एक्सप्रेस करने का, कि जब आप उन्हें बताते हैं कि येस मैं आपको कितना प्यार करता हूँ, मैं आपकी कुछ तो कुछ मदद करना चाहता हूँ. तो मेक श्योर दैट यू डू volunteer to help your parents in some works and they will teach you some works also, they might give you some works to do. Do it lovingly, okay? Do it cheerfully, usko cheerfully karo. Aur ye karna zaruri hai, kuch na kuch chota kaam bhi hai, chahe chota bada kaisa bhi kaam hai, ye sirf dikhata hai ki aap unhe kitna pyar karte hain, aap unka khayal rakhte hain aur kitne khush ho jate hain jab aap parents se jab volunteer karte hain ki ha main aapki madad karna chahta hu ya main aapki madad karna chahti hu, main kuch karu aapke liye. So you should always be on your toes to help your parents because they are your parents. उनकी मदद आप नहीं करेंगे तो कौन करेगा, है ना? है ना, आपके पेरेंट्स हैं वो, तो दे आर सो प्रेशियस टू यू. सो इफ यू विल ऑफर देम यू नो एनी हेल्प देन दे विल फील हैप्पी, ओके? एंड दे विल ऑल्सो यू नो लाइक दे ऑल्सो आर हैप्पी टू हेल्प यू नो वेन एवर यू नीड हेल्प. सो यू शुड ऑलवेज एक्सटेंड एन आर्म ऑफ हेल्प विद केयर एंड लव एंड दे विल बी वेरी वेरी हैप्पी एंड प्राउड ऑफ यू. देन कम्युनिकेशन स्टार्ट्स विथ लिसनिंग. ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, हम कई बार अपने पेरेंट्स की बात सुनना ही नहीं चाहते. वो हमसे कुछ कह रहे हैं, हम नहीं सुनना चाहते, हम अपने अपने अपनी लाइफ में ही जीना चाहते हैं. हमने एक अपनी मन में एक सोच रखा है, बस हमें ये करना है और हम बस ये और हमें कुछ नहीं सुनना है. दिस इज अ रॉन्ग थिंग बिकॉज बाई दिस एटीट्यूड यू आर गोइंग टू गो ऑल टू द रॉन्ग प्लेसेज एंड ऑल रॉन्ग थिंग्स कैन हैपन टू यू. सो यू हैव टू बी वेरी वेरी केयरफुल. दिस इज अ वेरी डेंजरस सिचुएशन एंड दिस इज ऑल्सो शोइंग की दोस्ती टूट रही है. आप अपनी दोस्ती तोड़ रहे हैं, अपने सबसे अच्छे दोस्त के साथ दोस्ती तोड़ रहे हैं. आप अपने जीवन में बहुत बड़ा नुकसान झेलने वाले हैं अगर आप ऐसा कर रहे हैं. तो प्लीज़ आप कम्युनिकेशन जारी रखिए अपने पेरेंट्स के साथ. हाँ, आपको अधिकार है उनकी बात सुनने के बाद अपनी बात रखने का. आप बोल सकते हैं, हाँ मैं आपकी बात सुन रही हूँ क्योंकि मैं आपको प्यार करती हूँ, मैं आपकी बात सुन रहा हूँ क्योंकि मैं आपको प्यार करता हूँ, मैं आपकी इज्जत करता हूँ इसलिए आपकी बात सुन रहा हूँ, लेकिन मैं आपसे ये निवेदन करता हूँ कि मेरी भी बात सुन लीजिए, फिर हम लोग मिल के डिस्कस करके इसको हम बात को मान लेंगे, ठीक है? तो जिस तरीके से जो हम लोग कई बार पेरेंट्स की बात बिल्कुल नहीं सुनना चाहते हैं, कई बार हम दूसरे कमरे में जाके दरवाज़ा बंद कर लेते हैं या हेडफोन पहन लेते हैं कानों के ऊपर, या बिल्कुल ऐसे बिहेव करते हैं कि जैसे वो है ही नहीं या कुछ बोल ही नहीं रहे हैं, इट्स अ वेरी वेरी बैड थिंग दैट वी आर डूइंग. एंड वी आर नॉट डैमेजिंग, नॉट जस्ट वी आर डैमेजिंग द रिलेशन और ब्रेकिंग देयर हार्ट, बट वी आर डैमेजिंग आवर फ्यूचर. Definitely we are damaging our future. और जो लोग ऐसा करते हैं बाद में वो लोग पछताते हैं, बहुत ज़्यादा पछताते हैं, और ऐसा हम बिल्कुल नहीं करेंगे. तो हम एक अच्छा कम्युनिकेशन बना के रखेंगे और कम्युनिकेशन स्टार्ट्स विथ लिसनिंग. सुनना, सुनना, वो सुनना बहुत ज़रूरी है. क्या बोलते हैं, तो सुनना बहुत ज़रूरी है. कम्युनिकेशन ऑलवेज स्टार्ट्स विथ लिसनिंग. डू यू रियली लिसन टू योर पेरेंट्स? डू आई रियली लिसन टू माई पेरेंट्स? येस आई लिसन टू माई पेरेंट्स बिकॉज आई एम अ बेटर मी. And I want to make a better relation with my parents. I want to make a loving and caring relation to my parents. When I will listen to my parents, they will also listen to me. Yes, the communication is always two ways. जब हम अपने पेरेंट्स की बहुत सारी बातें सुनते हैं तो पेरेंट्स भी कहते हैं हमारा बच्चा बहुत अच्छा है, हमारी बात सुनता है, आज वो कुछ कह रहा है, हमें भी उसकी बात सुननी चाहिए. ऐसा हो जाता है.
But of course, you have to continually pray for your parents and your relation. Then some people come in our life as blessings and some come in our life as lessons. So yaad rakhna, parents hamare jeevan mein dono hi tarike se aate hain, blessings ke roop mein bhi aur ek lesson ke roop mein bhi. To wo hamare jeevan mein hame sudharte bhi hain aur hamare jeevan ko sanwarte bhi hain. To aur hamare jeevan ko hamesha apne aashirwad se sundar banate rehte hain. So how are you going to treat your parents now? How are you going to treat your parents now? You will definitely treat your parents in a beautiful way now. From now on, you are going to treat your parents in a beautiful way. So your true character shows that how you are going to treat people even when you think they are going to do nothing for you. Kai baar hum ye sochte hain na, hamare parents hamare liye kuch nahi karte. To hum kya unke liye bad acche se treat nahi kare? Ye galat hai. Agar hame ye bhi lagta hai ki wo hamare liye kuch nahi kar sakte, to bhi hamare parents hai. Aur mera true character ye kehta hai ki jo mere liye kuch nahi kar sakta, unko bhi main bahut pyar se treat karta hu. To yahan to hamare parents ki baat hai, to hame to unko pyar se treat karna hi hai, hai na? We should always go ahead and treat everyone with love and care, but very specially we should treat our parents. We should not judge ki we treat them very well and we treat them nicely because they are nice or because they do so many things for us. Ye bilkul bhi nahi, ye thought process nahi hona chahiye. I love them because they are my parents. They are my parents, that's why I love them. Okay, don't anger your parents in order to please your people. Those people did not spend their lives building yours. So what did they do? They have actually worked for you. They have spent their entire life. So don't anger your parents in order to please other people. जो दूसरे लोग हैं वो उनको खुश करने के लिए अपने माता पिता का कभी भी अपमान मत करना, दुखी मत करना, क्योंकि दूसरे लोगों ने अपना जीवन आपके लिए नहीं लगाया जितने आपके माता पिता ने अपना सारा जीवन संघर्ष किया है, सारा जीवन त्याग किया है और सारा जीवन लगा दिया है आपके जीवन को बनाने के लिए. सो इट इज नॉट दोज पीपल हु हैव स्पेंड बट योर पेरेंट्स हैव स्पेंड देयर लाइफ बिल्डिंग योर लाइफ. सो हमेशा अपने पेरेंट्स को एक रिस्पेक्ट देना. ऐसा नहीं है कि जब आप अच्छी नौकरी मिल जाए या आप अमीर लोगों के बीच में चल रहे हैं या बहुत पढ़े लिखे लोगों के बीच में चल रहे हैं तब आप अपने पेरेंट्स को भूल जाएं. बिल्कुल भी नहीं. भले आपके पेरेंट्स बहुत अच्छी इंग्लिश नहीं बोल सकते या बहुत पढ़े लिखे ना हों या बहुत अमीर ना हों, फिर भी वो आपके पेरेंट्स हैं और उनको वो ऊँचा स्थान हमेशा आपको देना है क्योंकि उन्होंने आपको बनाया है, क्योंकि वो आपके पेरेंट्स हैं. देन पेरेंट्स आर द बिगेस्ट ऑफ ऑल the blessings in the world. My kids aren't just children, they are my heart and soul. So parents have brought you up as their own heart and soul. So parents are the biggest of all blessings in the world and now you already know about it. Unconditional love hota hai parents ka. Wo kabhi condition nahi lagate ki tum ye karo wo karo, hai na? Jab aap itne chote the, jab aap kuch bhi nahi kar sakte the, aap chote baby the, tab se wo aapko pyar karte hain. To unka love hamesha unconditional hota hai. Wo kabhi condition nahi dala unhone ki ye karoge tab main tumhe pyar karunga, hai na? वो आपको हमेशा प्यार करते हैं. तो आपको भी अपने पेरेंट्स को अनकंडीशनली ही लव करना चाहिए. इसलिए नहीं करना चाहिए क्योंकि वो आपको खाना खिलाते हैं, इसलिए नहीं करना चाहिए क्योंकि वो आपको पढ़ाते हैं. डोंट पुट एनी रीजन व्हाई यू लव योर पेरेंट्स. दे आर योर पेरेंट्स सो यू लव देम. नॉट अ रीजन दैट ये मेरी सेवा करते हैं, वो मुझे अच्छे से यूनिफॉर्म ला के देते हैं, मुझे टॉयज ला के देते हैं, इसलिए मैं उन्हें प्यार करता हूँ. तो ये हमारा लव फिर कंडीशनल हो गया. हमको अपना प्यार अनकंडीशनल बनाना है. वो जब हमारे लिए खिलौने नहीं भी लाते हम उन्हें प्यार करते हैं, है ना? जब हो सकता है वो हमें नहीं पढ़ा पा रहे स्कूल अच्छे स्कूल में तो भी हम उन्हें प्यार करते हैं. हो सकता है वो गरीबी की वजह से बहुत अच्छा खाना नहीं खिला पा रहे हमें तो भी हम उन्हें प्यार करते हैं. दैट इज कॉल्ड अनकंडीशनल लव. सो यू शुड लव योर पेरेंट्स विद अनकंडीशनल लव. डोंट डिसओबे, डिसरिस्पेक्ट और हर्ट योर पेरेंट्स. पेरेंट्स आर द वन who taught you how to walk and made you strong enough to achieve your dreams. तो ये आप जरूर ध्यान रखिएगा कि हमेशा अपने parents का कभी भी दिल मत दुखाना. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment, with the promise that it may go well with you and that you may enjoy long life on the earth. ये Bible में Ephesians chapter 6:1-3 में लिखा हुआ है. तो Bible में भी हम लोगों को बताया है और सारे धर्म के किताबें और सारे धार्मिक जो ज्ञान है वो हमें ज़रूर बताता है कि हमें माता पिता का आदर करना चाहिए. और आप तो गणेश जी को भी जानते हैं ना, गणपति भगवान को. वो भी हम मानते हैं कि उन्होंने भी अपने माता पिता का हमेशा आदर किया है.
और उनसे हम सीखते हैं, और सभी जब हम अपने धर्म ग्रंथों को पढ़ते हैं, है ना, तो हम देखते हैं कि सभी धर्म ये सिखाते हैं कि अपने माता पिता का आदर करना, ठीक है, तो हमें अपने माता पिता का आदर करना चाहिए, ये ईश्वर की इच्छा है। द फादर ऑफ द ऑफ राइटियस मैन हैज ग्रेट जॉय, He who has a wise son delights in him. So if you have if you are a wise son or a wise daughter, your parents will delight in you. ठीक है? So make sure that you give them joy. You become a source of joy for your parents. This is also given in Proverbs, which is in Bible, verse 24 of chapter 23. अब ये खूबसूरत सा जरा देखिए ये फोटो कैसा है, लेफ्ट से राइट देखना है इस फोटो को हम लोगों को। जब हम लेफ्ट से राइट देखते हैं इस फोटो को, हम क्या देखते हैं कि फ्रिज में एक बड़ा ही प्यारा सा पानी का बोतल हम रखते हैं, कितने प्यार से रखा हुआ है, क्यों, क्योंकि उसके अंदर क्या है, पानी है, है ना। तो व्हाट वी नीड द वाटर, हमें उस पानी की, हमें पानी की जरूरत है, इसलिए उस बोतल को हमने कितने प्यार से रखा है, लेफ्ट साइड से अगर आप देख रहे हैं लेफ्ट पे, फिर आप बीच में देखते हैं कि वो जीवन भर हम उस पानी को पीते हैं, हम उस पानी को पी रहे हैं, जब हमें जरूरत है हम उस पानी को पी रहे हैं। फिर आखिरी में हमने क्या किया, जब वो पानी खत्म हो गया उस बोतल से, तब उस खाली बोतल को हमने कचरे के डिब्बे में फेंक दिया, आई डोंट नीड यू। तो ये जो पानी की जो बोतल है, मिनरल वाटर की जो बोतल है, कहीं ऐसा ही ट्रीटमेंट हम अपने पेरेंट्स को तो नहीं करेंगे कि जब हमें उनकी जरूरत है हम उन्हें बढ़िया फ्रिज में संभाल के रख रहे हैं, जिंदगी भर हम पानी पियेंगे, मतलब उनसे मदद लेते रहेंगे, जब तक वो हमें दे सकते हैं हम उनसे लेते रहेंगे, पर एक दिन वो इतने बुढ़े हो जाएंगे कि उनके पास हमें देने के लिए कुछ नहीं रहेगा, तो क्या हम भी उन्हें इस पानी की जो डिस्कार्डेड खाली बॉटल है उसकी तरह हम भी उनको अपने जीवन से आई डोंट नीड यू बोलेंगे? इट विल बी वेरी अनफॉर्चुनेट। सच अ डे शुड नॉट कम इन आवर लाइफ। हमें कोशिश करना है, प्रार्थना करना है कि ऐसा हमारे जीवन में नहीं आए। लेट्स नॉट ट्रीट आवर फैमिली मेंबर्स, स्पेशली आवर पेरेंट्स, लाइक डिस्पोजिबल वाटर बॉटल्स। लेट्स नॉट ट्रीट आवर पेरेंट्स लाइक डिस्पोजिबल वाटर बॉटल्स, वेयर व्हेन देयर इज फुल वाटर इन इट वी आर कीपिंग इट नाइसली थ्रू आउट, वी आर ड्रिंकिंग द वाटर फ्रॉम इट, एंड व्हेन देयर इज नॉट अ सिंगल ड्रॉप लेफ्ट इन इट वी विल क्रश इट एंड थ्रो इट इन अ डस्टबिन। लेट्स नॉट डू दिस, ऐसा हम नहीं करेंगे अपने जीवन में, ऐसा प्रण करते हैं, क्योंकि हमारे जीवन का जो प्यार का उद्देश्य है वो अनकंडीशनल होगा। इस कंडीशन पे नहीं हम प्यार करेंगे क्योंकि हमें उनकी जरूरत है, इसलिए हम उन्हें प्यार करते हैं, क्योंकि वो मेरे पेरेंट्स हैं इसलिए मैं उन्हें प्यार करता हूं। सो पेरेंट्स विल ऑलवेज रिमेन पेरेंट्स, वेदर दे कैन सर्व यू और वेन दे आर ओल्ड दे कैनॉट सर्व यू, दे विल रिमेन योर पेरेंट्स थ्रू आउट योर लाइफ। सो यू लव देम एंड टेक केयर ऑफ देम थ्रू आउट योर लाइफ, डोंट ट्रीट पीपल लाइक डिस्पोजिबल वाटर बॉटल्स। आई एम श्योर यू विल रिमेंबर दिस। सो दे टेक केयर ऑफ यू and they never complained. So when you are small, I'm sure you have given them a lot of trouble, but they enjoyed that moment and they have served you, they have loved you, they took care of you, they never complained. Now there will be a time in your life when they will be old and they will need your love, they will need your care. I'm sure you will also love and care them, take care of them without any complaint and take care of them. I'm sure. May God bless you with that wisdom and with that kind of compassion that is required. Remember, there was a childhood when you was loved by the same people. Now, when they are old, you should love them and take care of them. So don't forget to pray for your parents. This is a very important part. Pray for your parents. If possible, pray with your parents. Full family should still sit together and pray. बड़ा खूबसूरत सा माहौल बनता है अगर आप पूरा परिवार एक साथ बैठ के प्रार्थना करते हैं। कोशिश करिए पूरा परिवार साथ में बैठे। When we pray, God hears more than what we say. हम जो बोल रहे हैं उससे ज़्यादा हमारे हृदय में झांक कर भगवान वो सारी बातें जान जाता है। Answers more than we ask. जो हम मांगते हैं उससे ज़्यादा हमें प्राप्त होता है। Gives more than we imagine. जैसा हमने विचार किया है, सोचा है, उससे भी ज़्यादा हमें प्राप्त होता है। His own time and in his own way. So we have to be patient and full. We should invest our faith in God. We should pray for each other in the family, very especially for our parents. We should pray, and if possible, we should have a moment of prayer with our family members as well. So my dear friends, the blessing of the Lord be upon you. We bless you in the name of God. Thank you so much and God bless you. We also thank Reverend Sister Marin, the principal of Mount Carmel School, who
It was her beautiful wish and that we should have such talks for the children and for the families. Thank you and God bless you and God bless your family. Remember, we love our parents.